तो हेलो दोस्तों, इस समय हमारा ट्रैक्टर फंस गया है। हम ही चला रहे थे, जो कि धान लग रहा है खेत में। और हमारे दो चेले लोग हैं, इधर पे लगे हुए हैं। भाई लोगों, ये देखो ट्रैक्टर पे बैठा के लाया था, ये सब करवा दिया। अभी नहा के आ रहे हैं घर से। ट्रैक्टर हमारी बहुत खाई में चली गई हुई है, देख रहे हैं गाइस। और इधर दूसरे ट्रैक्टर आ रहा है खींचने के लिए। गुड्डू भाई अपना ट्रैक्टर लेके आ रहे हैं खींचने के लिए। रास्ता मोटा है। उसके बाद रस्सा बांधा जाएगा ट्रैक्टर में, उसके बाद खींचा जाएगा। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए, यूट्यूब पे वीडियो छूटेगा, देखिए। तो दोस्तों गुड्डू भाई रस्सी बांध चुके हैं, अभी ट्रैक्टर खींचा जाएगा। अरे मोबाइल बंद करा यार, पहले चालू करा। ले अरे कट कर पीछे वाली